अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। ज़ुएब भाई क्या हाल है, ठीक है जी? अल्हम्दुलिल्लाह फाम भाई, आप सुनाए? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़ुएब भाई ज़िशान भाई से ये कितने का बकरा खरीदा है? ये सर हमने 2.5 लाख में लिया है बकरा। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये मुंह से क्या है जी? ये मुंह से 2 दांत है सर। अच्छा माशाल्लाह, भी 2 दांत है। और ज़ुएब भाई इसका रिजल्ट आपने देखा है? जी इसका रिजल्ट देखा है, माशाल्लाह बहुत प्यारा है, इसलिए हम ये ज़िशान भाई से बकरा लेने आए थे। माशाल्लाह हमें खुद बकरा भी बहुत पसंद आया है। माशाल्लाह। ये मतलब आउट क्लास रिजल्ट आपने देखा? बिल्कुल, ये आउट क्लास है, A+ बच्चा है ये। अभी खुद भी बच्चा है माशाल्लाह। तो इसका हाँ जी, रिजल्ट देखा है, माशाल्लाह बहुत प्यारा हाँ माशाल्लाह। अभी तो 2 दांत हुआ है ना जी। है। जी बिल्कुल। अल्लाह ताला आपके नसीबों में करे जी। आमीन। बहुत शुक्रिया।